हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर सुरभि, योर पीडियाट्रिशियन। आज हम लेकर के आए हैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो जो आजकल के मौसम में आपके बहुत काम आएगा। आइए जानते हैं बच्चों में सर्दी जुकाम के बारे में, उनके किस प्रकार क्या होते हैं, हम उनसे कैसे बच सकते हैं और कब हमें डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए और क्या दवाइयाँ होती हैं। सब्सक्राइब करें मेरे आई केयर माई चाइल्ड चैनल को और बेल आइकन को दबाएं जानने के लिए अपने बच्चे की हेल्थ के बारे में सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले जानते हैं सर्दी जुकाम के प्रकार के बारे में, कैसे उन्हें डिफ्रेंशिएट किया जाए। अगर हम उन्हें डिफ्रेंशिएट कर लेंगे तो हमारे लिए इजी होगा उसको समझना एज अ पेरेंट, और उनका क्या ट्रीटमेंट हो सकता है जो हम अपने लेवल पे कर सकते हैं और कब हमें ज़रूर ही डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। तो खांसी दो तीन तरह की होती है कॉमनली जो हमें बच्चों में देखने को मिलती है। एक ऐसे होता है कि बच्चा जब लेटा है, थोड़ी बहुत उसे खांसी हो गई, या नॉर्मली बच्चा अच्छे से हंस खेल रहा है, बीच बीच में उसे खांसी के धसके आ रहे हैं जिसमें सिर्फ सूखी खांसी है। एक ये हो गया, सिंपल हल्का फुल्का पानी नाक से आ रहा है। दूसरी चीज, एक बच्चे को बहुत तेज खांसी आ रही है, खांसते खांसते ऐसी आवाज ऐसे निकल रही है जैसे कोई जानवर, कोई एनिमल खांसता है। स्पेशली ऐसा लगता है जैसे डॉग की खांसी होती है, हम इसे बोलते हैं बार्किंग कफ। ऐसा लगता है डॉग भौंक रहा है, ऐसी खांसी आती है बच्चे को। और खांसते खांसते बच्चे का चेहरा लाल पड़ जाता है, आंखों से आंसू आ जाते हैं और वो एकदम बैठ के आगे पोजीशन ले लेता है। ये इस तरह की खांसी होगी। इसके साथ फीवर भी हो सकता है बच्चे को। तीसरी तरह की खांसी होती है कि बच्चे को बहुत, मोस्टली पेरेंट्स हमारे पास कंप्लेन लेके आते हैं कि बच्चे को सकर सकर की बहुत आवाज़ आती है जब बच्चा सो रहा है या कुछ खा रहा है या नॉर्मली भी सांस ले रहा है, तो सकर सकर ऐसा लगता है बलगम बहुत ज़्यादा फंसा हुआ है। वो लोग छाती पर हाथ रखते हैं तो भी उन्हें बलगम महसूस होता है। तो ये दो तीन प्रकार की खांसी हो गई जो हम बच्चों में देखने को मिलती हैं। आइए अब हम नेक्स्ट जो कवर करेंगे उसमें ये रहेगा कि सबसे पहले कि बच्चे को सर्दी जुकाम ज़्यादा ना हो। देखिए, हल्का फुल्का खांसी जुकाम बच्चे को होना बहुत ही आम बात है, एंड ऐसा होना ये बताता है कि हमारे बच्चे में इम्यूनिटी है एंड वो और डेवलप हो रही है। अगर बच्चे को बिल्कुल सर्दी जुकाम नहीं होगा तो उनको आगे चल के प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। उससे पहले बेटर है कि फर्स्ट 2 years में ही बच्चे को थोड़ा बहुत इन्फेक्शन हो जाए और बच्चा उसके लिए इम्यूनिटी ले ले। फिर भी हमें जैसे ही ये चेंजिंग सीजन होता है तब हमें बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। याद रखिए, जब गर्मियों से सर्दियां आ रही हैं या सर्दी से गर्मी आ रही है, जो चेंजिंग सीजन है हमें जब पता नहीं चलता कि ठंड है, पर हो सकता है वो बच्चे के लिए ठंड हो और वो ही नुकसान कर जाए। नॉर्मल टेम्परेचर है, ज्यादा सर्दी नहीं है पर हल्की ठंडी हवा चल रही है, ऐसे में बच्चे को क्लोथिंग, कपड़ों का बहुत ध्यान रखें। फुल कवरेज, फुल कपड़े मतलब होता है कि नेक भी ढका हो, फुल टी शर्ट हो या कुछ हल्का कॉटवुल स्वेटर हो, नीचे तक लेगिंग हो, मोजे पहने हुए हो और हो सके तो बच्चा कैप भी पहन ले। ऐसे कपड़े उसको पहनाए और जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता जाए आप बच्चों के कपड़े की लेयर बढ़ाते जाइए। याद रखिए, जितनी ठंड हमें लगती है हमें उससे एक लेयर बच्चे को ज्यादा पहनाना है। सेकेंड पॉइंट, हम कुछ घर में होम रेमेडीज हैं जिन्हें यूज कर सकते हैं और हमारे बड़े भी बताते हैं, एंड बीइंग डॉक्टर हम भी उनके साइंटिफिक फैक्ट्स जानते हैं कि घर की कुछ चीजें यूज करके हम बच्चों को विंटर्स में प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अगर बच्चा 6 महीने से ऊपर है तो आप कुछ चीजें उन्हें दे सकते हैं, या फिर 8 महीने 9 महीने का हो जाता है तो उसके बाद हम बहुत इजीली दे सकते हैं। इसमें कुछ चीजें आती हैं जैसे कि अदरक है। अदरक 6 से 8 महीने के बीच में आप ना दें, लेकिन अगर 8 महीने से ऊपर है बच्चा तो आप अदरक दे सकते हैं। अब अदरक को देंगे कैसे? अदरक को कद्दूकस कर लीजिए या कूट लीजिए और उसको हल्का पानी में बॉईल कर लीजिए। उसके बाद उसका जो अर्क निकल के आएगा आप उसको दूध में चाहे तो मिला के दे सकते हैं, या बहुत अच्छी क्वालिटी का ब्रांडेड हनी वो यूज करके उसमें मिला के दे सकते हैं। साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, मार्केट में मिलता है जायफल। याद रखिए नाम जायफल, एक बड़े बॉल जैसा आता है, छोटी सी बॉल जैसा, उसको लेना है, पानी के साथ घिसना है, थोड़ा सा अमाउंट लेकर के उसी में जैसे आपने शहद और थोड़ा सा अदरक बनाया है उसी में थोड़ा सा जायफल लगा के वो बच्चे को दे सकते हैं। याद रखिए अमाउंट क्या रहेगा, अगर 8 से 10 महीने का बच्चा है तो आप हाफ स्पून देंगे, 10 महीने से बड़ा है तो आप 3/4 स्पून देंगे और 1.5 साल से 2 साल में 1 स्पून तक दे सकते हैं। ये आपको वंस इन अ डे करना है। साथ में खाने में आप जो भी बनाए बच्चे के लिए, जैसे दूध की खीर है या हलवा है, इसमें आप केसर के 3-4 रेशे ऐड कर सकते हैं। एंड हाँ, ये भी याद रखिए जैसे बच्चे को हल्की जुकाम सर्दी शुरू हो गई है
तो दूध में आप हल्की सी चाय पत्ती लगाकर भी दे सकते हैं, ये भी साइंटिफिकली रिकमेंडेड है। बट हाँ, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत हल्की पत्ती, ताकि जो मिल्क का एक खांसी बनाने वाला फैक्टर होता है वो कम हो जाए, राइट। और थर्ड पॉइंट जो आप अपने घर अपने लेवल पर ही कर सकते हैं, अगर बच्चे को हल्का हल्का सर्दी जुकाम होना शुरू हो रहा है और आपको लग रहा है कि नहीं अभी कोई सीरियस बात नहीं है, बट हाँ आप यहीं पर कंट्रोल कर सकते हैं, तो वो चीज़ है स्टीम। बच्चे को स्टीम का जो हल्का गर्म और मॉइस्चर वाला एटमॉस्फेयर होता है वो बहुत सूट करता है। इवन आपने देखा होगा ये चीज़ आपको भी बहुत सूट करती है, जब कभी आपको सर्दी जुकाम हो जाए तो सेम बच्चे के लिए भी है। याद रखिए, जब बच्चे को खांसी जुकाम होता है तो उसकी नोज़ बहुत ड्राई हो जाती है, उसका गला बहुत ड्राई हो जाता है, उसके बाद ये सारा सर्दी जुकाम का प्रोसेस शुरू होता है। तो स्टीम से आपको क्या करना है, सिंपल पानी उसको गर्म करना है और उसकी स्टीम देनी है। लेकिन बच्चे में देना ये इतना इजी नहीं है। इसका एक तरीका है, जो इलेक्ट्रिक केटल होती है या अगर आपके पास स्टीमर है तो उसमें पानी बॉईल कर लिया, उसमें स्टीम प्रोड्यूस होने लगी, तो अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है, ज़्यादा एक्टिविटी नहीं करता है, तो आप उसको बेड के लेवल पर थोड़ा सा पकड़ करके होल्ड करके रखेंगे और नीचे से दूसरा बंदा जो है, जो दूसरा पेरेंट है, वो बच्चे को स्टीमर को पकड़ के या केटल को पकड़ के रखेगा और ध्यान रखेगा कि कांटेक्ट ज़्यादा क्लोज ना हो और स्टीम बच्चे को मिल जाए। और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो एक और होती है, बच्चे जो होते हैं सांस ज़्यादातर नोज से लेते हैं, मुंह से उन्हें इतने अच्छे से सांस लेना, जैसे नाक बंद है तो मुंह से अच्छे से सांस लेना ये ज़रूरी नहीं है। इसलिए बच्चों की जो नोज़ है वो ओपन होनी चाहिए। नोज़ ओपन करने के लिए क्या है, या तो अगर नोज़ में कुछ भी आया हुआ है, सीक्रेशन है, तो आपको उनको क्लीन रखना है। और उसमें बहुत अच्छे से हेल्प मिलती है हमें सलाइन ड्रॉप्स, जो नेज़ो कई सारे नाम से अच्छे ब्रांड की आती हैं। इसमें नमक पानी का घोल होता है, एक नॉर्मल क्वांटिटी में, जो पर्टिकुलर रेशियो होता है उसमें। वो जब आप बच्चों की नोज़ में डालते हैं तो उससे बच्चे की जो नोज़ है वो खुली रहती है, स्पेशली सोते टाइम, फीड कराते टाइम। ये बच्चे को हेल्प करता है और बच्चा हेल्दी महसूस करता है। एंड हाँ, फीड, अभी मैंने फीड का नाम लिया तो याद रखिए, बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराना अपने आप में ही एक बहुत बड़ी मेडिसिन है। जो ब्रेस्ट फीड होता है, माँ का दूध ही इस तरह से बना हुआ है, उसमें कई सारी एंटीबॉडीज़ हैं, कई सारे ऐसे हार्मोन सीक्रेट होते हैं, ऐसे एंजाइम्स हैं जो बच्चे को इम्यूनिटी देते हैं। तो अगर आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं, जन्म से लेकर के अभी तक आपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराया है, तो ये अपने आप में ही एक रेमेडी है जो बच्चे को प्रोटेक्ट करती है। और हाँ, जो माएँ अपने बच्चे को दूध पिला रही हैं वो भी अपना पूरा ध्यान रखें। याद रखिए, जैसी सर्दियाँ बच्चे के लिए हैं उतनी सर्दियाँ आपकी हैं। आपके और बच्चे के बीच में इतनी अच्छी बॉन्डिंग है, तो जो आपके ऊपर होगा वो बच्चे को भी फील होगा, वो ट्रांसफ़र होगा कहीं ना कहीं से। तो आपको भी प्रोटेक्शन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। एंड हाँ, बाकी फैमिली मेम्बर्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि अगर उन्हें सर्दी ज़ुकाम है, देखिए मोस्ट ऑफ द जो इन्फेक्शन होता है वो वायरल होता है। वायरल में क्या होता है, ये जो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन हम इसे बोलते हैं, जैसे वो थूक के द्वारा, वो टच करने से नहीं, माने कि एक दूसरे के कांटेक्ट में आने से हो सकता है। तो घर में जिस भी फैमिली मेम्बर को अगर सर्दी जुकाम है तो वो बच्चे से थोड़ा डिस्टेंस बना करके रखे। और अगर उन्हें खांसी के बोले से या छींकें आ रही हैं तो वो उस रूम में ना रहे, तो ये बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव होगा। और एक पॉइंट और है, हम अक्सर विंटर्स हैं लेकिन फिर भी हमें बाहर आना जाना पड़ता है। ऐसे टाइम में ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखिए कि बच्चे को अच्छे से कवर करके ही बाहर निकलें। याद रखें, उसके कान, ये पाम, सोल्स यानी तलवे और हाथ, ये बहुत अच्छे से कवर्ड हो, क्योंकि जो सर्दी होती है इन्हीं जगह, कान से, हाथों से और पैरों से बाहर अंदर पहुंचती है। हाँ, और इसी को बचाने के लिए हम एक चीज़ और कर सकते हैं, हल्के गुनगुने तेल से बच्चे की मालिश। रात को जब बच्चा सोता है तो क्या करें, जैतून का तेल या आपके पास पका हुआ सरसों का तेल जो कि पका हुआ हो, या फिर बादाम रोगन और जैतून का तेल को थोड़ा थोड़ा मिक्स कर लें और उसे हल्का गुनगुना कर लें, और उसी तेल से बच्चे की हल्की सी चेस्ट पे और हाथों में, तलवे पे मसाज करें। इस मसाज से बच्चे को बहुत रिलीफ मिलेगा, शरीर में गर्माई रहेगी, और अगर थोड़ा बहुत सर्दी जुकाम होगा भी तो वो रिलीव हो जाएगा। आइए अब चलते हैं बच्चे की सर्दी जुकाम के ट्रीटमेंट पर। ट्रीटमेंट माने जो हम डॉक्टर से लेते हैं।
देखिए क्या होता है, जिसके भी घर में छोटा बच्चा होता है, अक्सर उनके पास कहीं लोकल डॉक्टर से या किसी से भी पूछकर बताई हुई मेडिसिन घर पर रहती हैं। तो हम क्या करते हैं, सर्दी जुकाम हुआ, हमने हम एक मेडिसिन का नाम पता है, या तो हमने वो मार्केट से मंगा ली या हमारे पास रखी है हमने दे दी। लेकिन मैं आपको बता दूं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सर्दी खांसी के कई प्रकार होते हैं, तो प्रकार के हिसाब से ही जो कंपनीज होती हैं वो मेडिसिन बनाती हैं। कफ सिरप्स में भी कई टाइप होते हैं, तो बेटर रहेगा कि अगर आपने 1-2 दिन वॉच किया, बच्चे को सर्दी जुकाम ठीक नहीं हो रहा है या वो शुरू से ही ज़्यादा सीरियस है, अगर वो तेज़ बुखार के साथ है, बच्चे की पसली चल रही है, आपको देखने में लग रहा है बच्चा तेज़ तेज़ सांस ले रहा है या सांस लेने में उसे दिक्कत हो रही है या घड़ घड़ की बहुत आवाज़ आ रही है, ऐसा कुछ भी है तो आपको तुरंत जाना है। या फिर हल्का सर्दी जुकाम भी है लेकिन 2 से 3 दिन हो गए, आपने घरेलू उपचार भी करके देख लिया, नहीं ठीक हो रहा है, तो भी आपको बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाना ही है। और अगर बच्चा 6 महीने से छोटा है और हम इसमें ज़्यादा घरेलू उपचार भी नहीं कर सकते हैं, तो भी आपको डॉक्टर को दिखाना ही है। याद रखिए, बहुत अक्सर होता है लोकल क्वैक्स को दिखा लेते हैं, वो हर चीज़ में भाप लगाने के लिए बता देते हैं, जो मशीन के द्वारा भाप लगाई जाती है। मैं आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये समझाना चाहूँगी कि हमेशा बच्चे को भाप की ज़रूरत नहीं होती है। याद रखिए, जिस भी इंजेक्शन से भाप दी जाती है जो मशीन द्वारा, वो इंजेक्शन बच्चे की हार्ट रेट को बढ़ाता है और उसके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं। तो जब तक ज़रूरी ना हो और जब तक डॉक्टर ना बताए, तब तक आप बच्चे को भाप ना लगवाएं। इससे बहुत बेटर है कि आप सिंपल घर में गर्म पानी की स्टीम दें, और जब डॉक्टर आपको एडवाइस करें, जितने टाइम एडवाइस करें, तब ज़रूरी है, तब आपको देना है। और किन दवाइयों से देना है ये भी आपको देखना है। हाँ, बलगम वाली खांसी है, सूखी खांसी, इन सब के लिए अलग अलग कफ सिरप आते हैं। कई बार इसमें इंजेक्शन की भी ज़रूरत पड़ती है, तो अगर डॉक्टर आपको एडवाइस करते हैं इंजेक्शन लगवाने हैं तुरंत, जैसे बच्चे की ज़्यादा पसली चल रही है इसमें रिलीफ करने के लिए, तो आपको लगवाने चाहिए। हाँ, कुछ केसेस ज़्यादा सीरियस अगर हो जाते हैं तो उसमें खून की जांच और एक्सरे की भी एडवाइस आपको दी जाती है, तो वो एडवाइस आपको माननी है, क्योंकि कई बार उससे ट्रीटमेंट डिफरेंट हो जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। सर्दी जुकाम से रिलेटेड सारी छोटी बड़ी बातें मैंने इस वीडियो में कवर की हैं। होप ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए, एंड आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप कमेंट करिए। और मेरी वेबसाइट है, अगर आप वहाँ जाकर के पूछेंगे तो मेरे लिए आंसर करना भी ज़्यादा ईजी होगा। एंड थैंक यू वेरी मच।